जय हिंद दोस्तों। रक्षाबंधन का त्यौहार है, हर तरफ खुशियों का बौछार है। बंधा एक धागा में भाई बहन का प्यार है। दोस्तों, रक्षाबंधन के शुभ अवसर पर स्टडी विथ रईस की तरफ से सभी भाई एवं बहनों को ढेर सारी शुभकामनाएं। ऐसे ही भाई को बहनों पर और बहनों को भाई पर प्यार बना रहे। दोस्तों, आज चारों तरफ खुशी भरी त्यौहार में राजस्व मंत्री के द्वारा एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि बिहार में 4453 राजस्व कर्मियों को बहाली अगले 2 माह में पूर्ण हो सकती है। तो दोस्तों, आज दैनिक भास्कर आर्टिकल मुजफ्फरपुर में ये न्यूज़ प्रकाशित किया गया है, पटना में भी ये न्यूज़ प्रकाशित किया गया है, जिसमें बताया जा रहा है कि राजस्व कर्मियों को अगले 2 माह में नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। दोस्तों, बिहार कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से भी ये न्यूज़ निकल के आया था कि 25 अगस्त के बाद में फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। आशा करते हैं कि दोस्तों आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हेतु सभी डॉक्यूमेंट रेडी कर लिए होंगे। अगर आप डॉक्यूमेंट रेडी नहीं कर पाए हैं तो आजकल ऑनलाइन बनता है और आप जा कर के ऑफिशियल वेबसाइट सर्विस प्लस पे जाके ऑनलाइन कर सकते हैं, जहां आपको 10 से 15 दिनों के अंदर में सारे डॉक्यूमेंट रेडी हो जाएंगे। तो दोस्तों, आप लोग को दिखाता हूं ये न्यूज़ का कटिंग। तो दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे मुजफ्फरपुर आर्टिकल में दैनिक भास्कर में न्यूज आया है, 2 महीने में बहाल होंगे 4453 राजस्व कर्मी। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री राम सूरत राय ने कहा कि 2 माह के अंदर सूबों में 4453 राजस्व कर्मियों को बहाली की जाएगी। साथ ही सड़क से वंचित टोलों को सरकारी भूमि नहीं रहने पर लीज नीति के तहत सरकार जमीन खरीद कर सड़क का निर्माण कराएगी। वहीं भूमि विवाद को खत्म करने के लेकर जमीन की पैमाश पिटीशन मशीन के द्वारा होगी। तो दोस्तों, देख सकते हैं एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है और ज़्यादा से ज़्यादा चांस है कि आपको अक्टूबर एंड तक आपको फाइनल मेरिट लिस्ट जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि राजस्व मंत्री के कहनानुसार इनको 2 महीने के अंदर में सभी राजस्व कर्मियों को ज्वाइनिंग चाहिए। अगर ज्वाइनिंग चाहिए तो बिहार कर्मचारी चयन आयोग को सितंबर 1st वीक तक 2nd वीक तक आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट कराना होगा और उसके 10 से 15 दिनों के अंदर फाइनल मेरिट लिस्ट जारी कर उन्हें नियुक्ति पत्र देनी होगी, जिसे अक्टूबर के एंड तक आपको ज्वाइनिंग मिल सके। तो दोस्तों, 7 वर्षों का इंतज़ार अब जल्द ही खत्म होने वाला है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हेतु रेडी हो जाएं, क्योंकि आपको सितंबर 1st वीक तक आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने की पूरी संभावनाएं हैं, क्योंकि आपका रिजल्ट रेडी हो गया है। आपको 2 से 4 दिनों के अंदर में ही आपको रिजल्ट आपके सामने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का आ जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।